Hi guys, welcome or welcome back to my channel. If you're tuning into my channel for the first time, hi, my name is Ria and I make content on beauty, fashion and lifestyle. Today I am vlogging after a while and moreover it's a travel vlog. I am currently in Mussoorie. It's been quite some time since I've come to a hill station, almost about 2 years. I'm quite excited. I was in Delhi for the last 2 days and this morning we took a cab from Gurgaon to Mussoorie. We left around 7:30 in the morning and right now it's 4 o'clock. That's how long it took us to reach Mussoorie. Of course we took a pit stop in the middle once, but that's about it. And yeah, I'm here in Mussoorie for 2 days and then I'll be going to Dehradun for a friend's wedding, which is primarily why I'm here. But I wanted to really come to the hills and I've never been to Mussoorie before. So far it looks great. Let me just give you the view from the hotel balcony that we are staying at, and it's just beautiful. This is currently the view in front of me. It was raining just a little while ago, but now it has stopped. On the way, we saw the Delhi-Dehradun expressway that's under construction at the moment. I have short glimpses of it, so you can see that. It was a fairly comfortable journey throughout. And yeah, right now, Mussoorie is quite pleasant. I won't say it's very chilly, but it's really, really pleasant right now. We'll freshen up now, eat and drink something, and then we'll go out and start exploring. And we have the whole day of tomorrow to explore Mussoorie. So stay tuned and come with me and explore Mussoorie. That's the view that I have in the back. It's quite amazing and it's going to lit up in the night. Let me give you a quick glimpse of the room that we are staying at. The hotel looks pretty decent. Even though it's an old property, so far it looks good and we have a nice balcony to just sit and stare at the view. So this is what the room looks like. They have a seating over here, the bed, a dressing table sort of a thing. There's a cupboard there. The washroom is on that side. And yeah, that's the balcony. So pretty nice. We just ordered Maggi because of obviously पहाड़ों में आके मैगी ना खाए तो क्या किया. I guess we are really lucky today because guess what we just saw. Wait a second. Rainbow. निकलने वाले हैं. जस्ट प्रॉब्ली हेडेड टुवर्ड्स मॉल रोड. लेट्स सी. दिस इज द होटल वी आर स्टेइंग एट. इट हैज सो मेनी मिरर्स, सो मेनी लाइफ साइज मिरर्स. क्वाइट कूल. यहाँ पे आई थिंक शिवे मूवी जो नहीं था, अजय देवगन का, यहाँ पे कुछ तो आई थिंक दे स्टेड हियर या समथिंग. देयर इज अ स्टोरी में देख रही थी. काफ़ी फॉगी हो गया था. हाँ, देर आर टू डॉग्स in the property. It's very misty right now. काफ़ी misty हो गया है. बहुत अच्छा लग रहा है. एकदम foggy and misty. अच्छा लग रहा है. हम अभी चल रहे हैं कहाँ? मॉल रोड की तरफ. काफ़ी वॉक है अभी नीचे. कितना टाइम लगेगा बोला? जाते हुए 5-10 मिनट. जाते हुए पास. हाँ, आते हुए पता नहीं. सीरियसली हमारा कमरा कौन सा है वो नहीं समझ आ रहा है. ये वाला. अच्छा. सो एक्चुअली स्टोरी टाइम. मैंने मसूरी में पहले कोई और होटल बुक किया था, जॉस्टल मसूरी. इनफैक्ट जॉस्टल का प्राइवेट रूम. ऊपर से आई बुक द मोस्ट प्रीमियम रूम दे हैव इन जॉस्टल. अनफॉर्चुनेटली जॉस्टल कैंसल्ड आ बुकिंग एट द वेरी लास्ट मिनट. लाइक 2 दिन पहले दे कैंसल्ड आ बुकिंग. अभी तक रिफंड भी नहीं आया मेरे पास. सो हॉस्टल मॉल रोड. देर आर टू हॉस्टल्स इन मसूरी. वन इन केम्प्टी फॉल एरिया, वो थोड़ा अंदर है, एंड वो थोड़ा जंगल एरिया के अंदर है. द वन दैट आई बुकड वॉज हॉस्टल मॉल रोड. सिंस दैट बुकिंग गॉट कैंसल्ड, मैं लास्ट मिनट फ्रेंटिकली होटल सर्च कर रही थी. कुछ समझ नहीं आ रहा था. एंड डे बिफोर येस्टरडे रात को लाइक अराउंड 11ish आई बुक दिस होटल. आई वॉज नॉट श्योर अबाउट इट, बट आने के बाद अभी तक का एक्सपीरियंस अच्छा रहा है होटल में, है ना. लाइक द होटल इज़ क्वाइट नाइस. द रूम इज़ क्लीन, नीट एंड क्लीन. द वॉशरूम इज़ ऑल्सो वर्किंग फाइन. एंड द बालकनीज. ओह वाओ, लुक एट दिस. क्या है ये? कुछ तो पुराना एकदम प्रॉपर्टी सा लग रहा है. ब्रिटिश एरा टाइम का है. बड़ा सुंदर है यार. और अभी क्या सुंदर लग रहा है. एनीवे, हाँ, तो जो मैं कह रही थी, व्हाट वाज आई सेइंग, या द होटल थिंग. सो आई बुक दिस होटल. इट्स कॉल्ड सन एंड स्नो.
मसूरी एंड द बेस्ट पार्ट विच वॉज क्रूशियल फॉर मी वॉज अ बालकनी एंड बालकनी से व्यू इज रियली नाइस एज यू गाइस हैव ऑलरेडी सीन सो या गुड होटल एंड आई कम्प्लीटली रेकमेंड. आ गए हम मॉल रोड पे, वेरी वेरी क्राउड है. गांधी चौक है और ऑल्सो क्या चौक कहते हैं, गांधी चौक एंड ऑल्सो लाइब्रेरी चौक, दोनों मतलब एक ही चौक का दो नाम है, गांधी चौक एंड लाइब्रेरी चौक. गांधी चौक बिकॉज वहाँ पे गांधी जी का स्टैचू है और इतनी वो रहा गांधी जी का स्टैचू. उधर एक कोई गुरुद्वारा है एंड उधर से मॉल रोड जाना है, अभी वहीं चलते हैं. काफ़ी शॉपिंग के ऑप्शंस अच्छे लग रहे हैं ये देखने में. बाद में शॉप्स थोड़ा एक्सप्लोर करूँगी, पहले मॉल रोड एक बार देख लेती हूँ क्या है कैसा है. अभी देख रही हूँ क्या क्या शॉप्स है, व्हाट ऑल ऑप्शंस आर देयर. दिस लुक्स लाइक एन इंडियन रेस्टोरेंट, साउथ इंडियन नॉर्थ इंडियन मिक्स. इसमें भी वैसा ही लग रहा है. यहाँ से पूरा पहाड़ दिख रुक जाओ उस साइड में, वो चल के देखते हैं. अच्छा आगे कोई पॉइंट है ना. द फूड जंक्शन इस साइड पे व्यू है, यहाँ से दिखता है व्यू. अगर कोई सीढ़ियाँ भी जा रही है नीचे, पता नहीं कुछ तो रेस्टोरेंट टाइप का कुछ तो है. क्या है, बस कोई रेस्टोरेंट है क्या? मजदूर ढाबा. अच्छा ढाबा है, मजदूर ढाबा. ओके फिलहाल दिस इज द व्यू एज ऑफ नाउ. मोमोज तो होंगे बहुत सारी जगह पे ही होंगे मोमोज. नेम है अच्छा जगह आई नो मोमोज का. यस ये कश्मीर में तो ऐसे दुकान नहीं दिखे थे जो इधर दिख रहे हैं. हाँ लेकिन कश्मीर में तो ऐसे दुकानें नहीं दिखी थी जो इधर दिख रहे हैं इतने. कौन से ये कश्मीर? हाँ कश्मीर के इतने कपड़े की दुकान जो दिख रहे हैं यहाँ पे कश्मीर के कामों के कपड़ों के काफ़ी अच्छे दुकान है यहाँ पे. लाइक देयर आर क्वाइट अ फ्यू ऑप्शंस एंड बोथ फॉर मेन एंड वुमेन. भाई ये जैकेट अच्छे हैं. शॉपिंग ऑप्शन वाइज यहाँ पे शायद बाकी मॉल रोड से बेटर ऑप्शन है. नो ये वुडन एंटिक स्टफ, शॉल्स एंड स्टोल्स एंड कफ्तान पॉन्चोस रादर. ओके सो दिस इज द हिस्ट्री ऑफ मसूरी. अब मेरे को याद आया ना, यू कैन रीड इट फॉर योरसेल्फ इफ यू आर इंटरेस्टेड. इस लेन में इधर मॉनेस्ट्री भी है. चलो ठीक है इस साइड में चलते हैं फिर. अपेरेंटली इस साइड में कुछ है नहीं. एनीवे फिलहाल इस तरफ चलते हैं. तो बेचारा वो डॉग को लिंप कर रहा है, देखो उसको लगा है पैर पे इसको. ओ बेबी. और ये रहा मसूरी का मूवी हॉल विद सिनेमाज. इधर कुछ चाय कॉफ़ी बेच रहे और कुछ टैटू का भी कुछ दिख रहा है. हर जगह बस डॉगोज ही डॉगोज. हेलो हेलो. उधर मॉल रोड पे भी लाइव म्यूजिक भी हो गया. और ये रहा मसूरी का व्यू पॉइंट. क्या है ये, क्या कहते हैं इसको जहाँ पे लोग फोटोज खिंचवाते हैं, फोटो बूथ शॉट करते हैं. मसूरी क्वीन ऑफ हिल्स. नीचे इधर कपड़ों की मार्केट भी है. इधर थोड़ा खाली खाली सा है, जितना अंदर जा रहे हैं मॉल रोड के थोड़ा खाली होता जा रहा है ना. उधर एकदम क्राउडेड पूरा था. वो होटल देखी हो रहा हूँ तिब्बती भाई, कश्मीरी मतलब स्टफ क्वाइट इन अबंडेंस है. मसूरी का मॉल रोड इज़ क्वाइट एक्सटेंसिव. लाइक लास्ट जहाँ तक मुझे याद आ रहा है नैनीताल का मॉल रोड इज़ क्वाइट स्मॉल. सिक्किम का भी मतलब गैंगटॉक का मॉल रोड इज़ ऑल्सो नॉट दैट ह्यूज, ठीक ठाक.
शिमला का, शिमला आई हैव नॉट बीन टू, मनाली का भी मॉल रोड इज़ ओके ओके, दिस इज़ क्वाइट एक्सटेंसिव, लाइक चलते ही जा रहे चलते ही जा रहे. एंड अभी भी सम ऑफ द कैफेज एंड रेस्टोरेंट दैट वी आर लुकिंग फॉर वो और आगे है. सो या अनदर 10-15 मिनट्स वॉक टिल वी बीच में वी वॉन्ट टू. बाकी व्यू बीच बीच में बहुत अच्छा आ रहा है यहाँ से, प्लीज आई वॉन्ट फोटोज. अभी सनसेट भी होने को आया है. सो हाँ है वो तो मॉल रोड तक ही है वो. अच्छा दिस काइंड ऑफ हैंडपुल रिक्शा, अच्छा दिख रहा है, मतलब हाँ मेरे को दिख रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है थोड़ा बहुत समझ. ये बद्रीनाथ का, अच्छा काफ़ी अच्छे से बना के रखा है ये. वो उस टाइम पे केदारनाथ का भी एक पेंटिंग दिखा था, और उधर इंडिया का फ्लैग. ये लो रोप वे यहाँ से चालू है आई थिंक. नहीं इवनिंग टाइम में मॉल रोड से केबल कार से गन हिल मार्केट चल सकते हैं, हम जाके देख सकते हैं. और यहाँ पे राइस भी है, वाओ माय गॉड यार, माय गॉड ये पूरा 360 है, ये पूरा 360 है. मैं तो नहीं भाई कभी नहीं जा रही, ज़्यादा ही एडवेंचर हो जाएगा. माय गॉड जस्ट लुक एट इट, एक इंसान बैठा है उसमें, दो इंसान बैठे, पता नहीं भाई हिम्मत होनी चाहिए बैठने के लिए. वो पूरा 360 है, तुम बैठोगे इस पर. फाउंटेन से फाउंटेन से लो, अब मैंने बोला और ये फाउंटेन चालू हो गया. रियली प्रोजेक्टर है, अच्छा हिस्ट्री ऑफ सिनेमा इन मसूरी. एंड ये कुछ प्रोजेक्टर्स जैसा कुछ दिख रहा है, एंड यहाँ पे ये फाउंटेन चालू हुआ. पीछे काफ़ी अच्छे में सीढ़ी में पेंटिंग है, और मसूरी हम वैसे फुल टाइम मसूरी. लाइट भी ऑन होगा आई थिंक फाउंटेन में थोड़ी देर में, भाई काफ़ी हैपनिंग है, मेरे को तो मज़ा आ रहा है. एंड ये रोप वे, दिस रोप वे गोज टिल गन हिल मार्केट. रोप वे लेके एक्चुअली हम कल भी जा सकते हैं टू गन हिल मार्केट, बट लेट्स सी पहले अभी ये देखते हैं यहाँ पे. हर जगह लोग कचरा क्यों करते हैं, बट ओके जस्ट दिस इज द व्यू. अभी चलते चलते बहुत दूर तक आ तो गए, वापसी में देखते क्या हाल होता है. ये शहीद स्मृति स्थल है, एंड अंदर भी जा सकते हैं क्या? चप्पल नहीं पहनना. अच्छा ओके, सो दीज आर ऑल आर्मी. इनके आर्मी मतलब ये है ना, मार्टिस है ना. रोपवे का थोड़ा इन्फॉर्मेशन ले लेती हूँ एंड पास ऑन करती हूँ आप सबको भी. लेट्स फाइंड आउट व्हाट आर द टाइमिंग ऑफ द रोपवे एंड क्या प्राइसेस है, कहाँ तक जाती है, ऑल ऑफ दैट. 220 पर पर्सन का टिकट है, बोथ साइड का टिकट है ऑब्वियसली. एंड टाइमिंग ज़रा पता करो प्लीज़. ये टाइमिंग कितने बजे तक है? 8:30 वापस आना है. सो इट स्टार्ट्स एट 10:00 इन द मॉर्निंग एंड बाय 8:30 PM इन द इवनिंग यू हैव टू रिटर्न. सो यही है कंडीशंस. एंड गन हिल मार्केट तक चलती है ना. ओके सड़क ऊपर ही रोको. तो रोपवे का प्लान अभी हमने कल के लिए रखा है, आज अभी एज ऑफ नाउ वी आर वॉकिंग ऑन द मॉल रोड, ऑन दी इन द मॉल रोड इटसेल्फ. मॉल रोड जितना अंदर आप जाते जाओगे उतना खाली होता जाएगा. द क्राउड इज़ रियली लाइक गैदर्ड एट द स्टार्ट ऑफ द मॉल रोड, वहाँ इट वॉज टू क्राउडेड. That's the Hampton Court down there. I don't have much idea what it is, but I initially thought that this is a school, but it's called Hampton Court. I can see the, what do you call it? I can see the signage over there. Signage? नहीं क्या कहते हैं इसको? Anyway, you understood what I mean.
क्या सही व्यू आ रही है मेरी, सनसेट हो रहा है। चढ़ाई हो रही है हमारी। हाँ, हेल्थ तो इम्प्रूव हो ही जाएगी, पतले भी हो जाओगे तुम रनिंग के। फिलहाल जस्ट क्लाइंबिंग अप, सो अ लिटिल आउट ऑफ ब्रेथ। आई थिंक दिस इज़ द चाइनीज रेस्टोरेंट, द टिबेटन रेस्टोरेंट, जो अपेरेंटली बेस्ट है मसूरी में। इसका नाम देखने को या कालसांग इज सपोजिटली द बेस्ट टिबेटन रेस्टोरेंट इन मसूरी। पब्स भी है, रेस्टोरेंट्स भी है, कैफेज भी है, शॉपिंग तो भरपूर है भाई। ब्रांड्स भी दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे तो। ओ माय गॉड, मॉल रोड आगे भी और है। दैट्स अ गेमिंग पार्लर, वो गेमिंग पार्लर है। फिर से क्राउड देख गया भरपूर। इधर आई कैन सी एन एंटिक शॉप विच आई वॉन्ट टू गो इनसाइड एंड चेक आउट। यहाँ पे लिखा है ओल्ड कलेक्टिबल्स अवेलेबल एंड लेट्स सी। सेंटर चिको चॉकलेट, अनदर फेमस प्लेस इन मसूरी। वी हैव सम कॉफी एंड मे बी सम पेस्ट्री और समथिंग। अभी उनका मेन्यू पहले चेकआउट करती हूँ एंड आई लेट्स सी। और पीछे इंडिया जिम्बाब्वे का मैच चल रहा है। वी हैव ऑर्डर्ड अ न्यूटेला पाई। लो स्टार्ट, आई होप ज़्यादा मीठा ना। न्यूटेला शुड नॉट बी मीठा, न्यूटेला न्यूटेला कैसा है? ठीक गर्म होना चाहिए था। आई थिंक रिव्यूज़ के हिसाब से ये काफ़ी पॉपुलर है, बट इतना मैंने रिसर्च किया था इट्स नॉट दैट गुड इधर, बट ये बहुत पॉपुलर है। पॉपुलर इसलिए हुआ क्योंकि मॉल रोड के सेंट्रल एरिया में शायद ये लोकेटेड है, बट मैं हूँ कश्मीर नहीं मसूरी का सबसे पुराना कश्मीरी कश्मीर आर्ट एम्पोरियम में। बहुत ही सुंदर शॉप है, काफ़ी वैरायटी है। 80 years old, दिस इज 80 years old। मैंने यहाँ से थोड़ी सी शॉपिंग भी कर ली अभी। These are the two old bookstores of Mussoorie, obviously featuring Ruskin Bond everywhere. Ruskin Bond was a major part of my childhood, so I'm quite excited to explore this. Shop for a few books from the store really took me back to my childhood. Some of the, like, there were so many books by Ruskin Bond. Of course I've not read all of them, I've read only a few, but yeah, it took me back to my childhood. There really other cute stuff as well, like bookmarks and postcards and stuff like that. So yeah, cute little store. And now we are going to Kalsang for dinner. This is probably the best Tibetan place in town. Next, notes are here. Seems like all from customers. People who have come here have left notes of sorts. Like some people have drawn themselves. Wait, the menu card is here. देखते क्या बना है। खाओ और बताओ कैसा है। थैंक यू भैया, वो थम्स अप दे देना आप। कैसा है? गुड। So Kalsang was okay, we only had two things though, but we had one of the most popular dishes in their menu. Did not really like that much. Overhyped. Overhyped laga mujhe wo, but yeah, matlab yahan pe hai hi kam jagah, so I guess people come here and find a few places that are interesting enough.
एंड उसी के बारे में बात करते हैं. बट इट वॉज ओके, आई हैव हैड मच बेटर टिबेटन चाइनीज फूड बिफोर. मसूरी नाइट व्यू. अभी वी आर हेडेड बैक टूवर्ड्स द होटल विच विल टेक अस प्रॉब्ली एन आवर इफ यू वॉक, बट एटलीस्ट वी आर वॉकिंग टिल द मॉल रोड. यहाँ पे लाइट्स भी ऑन नहीं है आधी जगह. एनी वे अभी मॉल रोड के आधे लाइट्स ही ऑफ है. पर वी आर वॉकिंग टूवर्ड्स वे द मॉल रोड स्टार्ट्स. तो वहाँ तक विल वॉक एंड देन फिगर आउट कि आगे का होटल तक कैसे जाए, बिकॉज पैदल जाना विल बी डिफ़िकल्ट बिकॉज वी हैव बीन वॉकिंग फॉर क्वाइट सम टाइम नाउ एंड वो काफ़ी अपहिल जाना है. अभी खाना भी खा लिया तो देखते कितना हो पाता है, नहीं तो वी माइट कैच सम काइंड ऑफ अ ट्रैवल ऑप्शन. और यहाँ पे अभी काफ़ी जगह पे लाइव म्यूजिक चल रहा है. That is most probably Dehradun out there. काफी सही है ये काम. Really nice. Just look at it. This is the hotel we are staying at. Hotel Sun and Snow. Very well lit. In the room now. So I'm signing off for the day. I'll see you guys tomorrow in the morning.